हाय एवरीवन, आप सभी को मेरा नमस्कार। आज है डे 2 फ्लावर सीड्स उगाने का डे 2 और आप देख सकते हो अभी कोई खास फ़र्क नहीं है, पर और बहुत सूख चुका था तो मैंने थोड़ा पानी दिया इनको। और अभी मैंने देखा ध्यान से तो बहुत छोटे छोटे जर्मिनेशन दिख रहे थे सीड्स के, वाइट वाइट। आप देख सकते हो, एक वीडियो में ध्यान से देखिए तो दिख रहा है। बाकी अभी है 2-4 दिन में अच्छे से दिखने लगेगा कि अब लग रहा है सीड अच्छा है, ग्रो भी करेगा। मैं आगे का अपडेट आपको देती रहूँगी, आप हमारे साथ ऐसे बने ही रहिए। थैंक यू।